हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। सॉरी। तो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मैं इसके अंदर सीक्रेट बताऊंगा, तो मुझे एक ही पता था जो मैंने दिखा दिया आपको। ये बालू पता नहीं है क्यों बनाया है इधर नीचे से, ये अच्छे से दिखता नहीं, इसलिए ऊपर से आकर देखना होता है। पता नहीं क्यों है, आपको पता है तो बताना। अगर आपको और कोई सीक्रेट पता है तो बताना, मैं आपको जाकर दिखा दूंगा। और बाकी लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मैं इसे शॉर्ट में अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा पता नहीं था। और बाय।